ईटिंग ओनली किड्स फूड चैलेंज करते हैं चलो। सुबह की स्टार्टिंग मैंने की किंडर जॉय से। इसमें जो गोल गोल चॉकलेट होता है वो मेरा फेवरेट है। ये देखो, खाने के बाद मुझे टॉयज भी मिले। खेलते खेलते मुझे भूख लगी तो मैंने थोड़ा सा मिल्क लिया, फिर उसमें मांस कोको फ्लिक्स डाल दी। ये तो सच में बहुत टेस्टी है। फिर मैंने लिया जेम्स और इसमें से पर्पल कलर मेरा फेवरेट है तो मैंने इसे उठा के खा लिया। फिर मैंने लिया बच्चों की फेवरेट मैगी। पता है, जब मैं सोती थी तब दुकान से 5 रुपए का मैगी का पैकेट लेकर आती थी और एकदम ऐसे ही बनाती थी। लास्ट में मैंने लिया लॉलीपॉप। ये भी बहुत टेस्टी था। ओके बाय बाय। ऐसे ही और वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लेना।